नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आपका स्वागत है हमारे इस चैनल पे। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ काइन मास्टर से थप्पड़ की आवाज अपने वीडियो में कैसे डालें। बहुत ही आसानी तरीके से दोस्तों आज मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ अपने वीडियो में थप्पड़ की आवाज कैसे डालें। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज दोस्तों हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। क्या मुझे ऐसा वैसा समझा है? अरे मैं ऐसा वैसा नहीं हूँ, और अगर हो सके तो मैं तुम्हें मार भी सकता हूँ। ये समझ गए? अंदर से मुझसे पंगा मत लेना, ठीक है? तो दोस्तों आप लोगों को चले जाना है अपने काइन मास्टर पे। काइन मास्टर पे आ जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को चले जाना है एमटी प्रोजेक्ट पे। एमटी प्रोजेक्ट पे आ जाने के बाद दोस्तों आप लोग चले जाने हैं अपने मीडिया ब्राउज़र पे। मीडिया ब्राउज़र पे आ जाने के बाद अपने कोई सा भी आपको अपना गैलरी से अपना वीडियो ऐड कर लेना। जैसे मैं अपना ये वीडियो ऐड कर लेता हूँ, ठीक है। अब मैं प्ले करके आपको बता देता हूँ। तुमने क्या मुझे ऐसा वैसा समझा है? अरे मैं ऐसा वैसा नहीं हूँ, और अगर हो सके तो मैं तुम्हें मार भी सकता हूँ। ये ठीक है, समझ गए? तो अब इसमें आपको चांटे की जो आवाज़ है वो डालना है, ठीक है, अपने आप। अब मैं उसकी जो साउंड इफेक्ट है उसे ऐड कर लेता हूँ। अगर हो सके तो मैं तुम्हें मार सकता हूँ। ये मार भी सकता हूँ। ये समझ गए? ठीक है दोस्तों, ये देखिए एक बार मैं आपको और चलाकर बता दे रहा हूँ। अगर हो सके तो मैं तुम्हें मार भी सकता हूँ। ये ठीक इसी तरह से आप बहुत ही आसानी तरीके से अपने वीडियो में जो स्लैप साउंड है, जो चांटे की आवाज़ है, थप्पड़ की आवाज़ है, उसे आप डाल सकते हैं। दोस्तों, अगर ये साउंड इफेक्ट आपके पास नहीं है तो मैं आपको अपना डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूँगा, वहाँ से आप इसे डाउनलोड कर लेना और बहुत ही आसानी तरीके से अपने आप कॉमेडी हो या जो भी आप वीडियो बना रहे हो उसमें आप डाल सकते हैं, ठीक है। इसी तरह से लेटेस्ट जानकारी पाने के लिए आप दोस्तों आप हमारे चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। थैंक यू दोस्तों हमारे वीडियो वॉचिंग करने के लिए।